मेरे दोस्त ने बोल रहा था कि कॉल आने पर मुझे फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है। यदि आपके साथ यही प्रॉब्लम है तो आप घबराए नहीं, ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको A to Z सेटिंग, जिस सेटिंग करके आप अपने प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। यदि आपके मोबाइल में फ़ोन आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है या कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है तो इस वीडियो के माध्यम से उस प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हो। उसके लिए क्या करना होगा, सिंपली तुमको सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद देखो, सेटिंग्स में जाने के बाद ये बता रहा हूँ मैं रियलमी के फ़ोन में, पर सब फ़ोन का आपको गाइड देते चलूँगा कि हर एक फ़ोन में किस तरह से हम करेंगे। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, हर एक फ़ोन में सेटिंग का नाम अलग अलग होता है पर प्रोसेस सेम होता है, ठीक है। सो आप स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा उस का सेटिंग का नाम, उस पर क्लिक करके आप उसमें जा सकते हैं। फिलहाल मैं बता रहा हूँ रियलमी के इस मोबाइल में, तो यहाँ पर रियलमी के मोबाइल में दिया जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन। रेडमी के मोबाइल में साउंड एंड वाइब्रेशन, सैमसंग का फ़ोन में भी साउंड एंड वाइब्रेशन ही दिया जाता है, ठीक है। साउंड एंड वाइब्रेशन पर हम क्लिक कर देंगे। देखो, इतना कर लेने के बाद तुम्हें क्या करना होगा, तुम्हें फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला चेक करना होगा कि तुम्हारा फ़ोन कहीं साइलेंट तो नहीं ना है। देखो, यहाँ पर साइलेंट होता है, यहाँ पर वाइब्रेशन होता है, यहाँ पर रिंगटोन होता है। तो तुमको रिंगटोन भी सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। साइलेंट से हटाकर, वाइब्रेशन से हटाकर तुमको रिंगटोन पर डालना होगा। उसके बाद क्या करना होगा, तुम्हें आना होगा यहाँ पर वाइब्रेशन पे। ये तो ऑन रहना चाहिए या आप, तुम्हारे मर्जी है, ऑन रखो या ऑफ रखो, ठीक है। यहाँ पर जो मुख्य बात है वो हमारा है डू नॉट डिस्टर्ब। डू नॉट डिस्टर्ब में जाकर यहाँ पर ये देखना होगा तुम्हारा कि डू नॉट डिस्टर्ब तुम्हारा है जो वो ऑन नहीं ना है, तुमको हर दफ़ी ऑफ ही रखना होगा, ठीक है। डू नॉट डिस्टर्ब ऑन हो जाएगा तो तुम्हारा जो है ना ही नोटिफिकेशन का पता लगेगा, ना ही साउंड का पता लगेगा, कुछ भी पता नहीं लगेगा। कॉल करने पर भी तुमको कोई सुनाई नहीं देगा, ठीक है। तो इसको सिंपली ऑफ रखना होगा। यहाँ पर 2 नंबर जो सेटिंग है मल्टी डू नॉट डिस्टर्ब, इस चीज़ को भी तुमको ऑफ ही रखना है। तो इतना करने के बाद यहाँ बैक आ जाएंगे और यहाँ से तुम्हें इसको मैनेज कर लेना होगा, ठीक है। मीडिया जो है, रिंगटोन है, नोटिफिकेशन, अलार्म, सबको तुमको मैनेज कर लेना होगा। इतना करने के बाद देखो, यहाँ पर मिलेगा रिंगटोन। रिंगटोन में जाकर तुमको रिंगटोन सेलेक्ट कर लेना होगा। यदि तुम्हारे फ़ोन में रिंगटोन नहीं होगा तो अभी ये प्रॉब्लम होता है, तो रिंगटोन को जाकर कोई एक रिंगटोन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। इतना कर लेने के बाद यहाँ से बैक आ जाओगे। बैक आ जाने के बाद तुम्हारा प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम का 100% सोल्यूशन मिल गया होगा, 99%। यदि 1% में तुमको दिक्कत आ रहा है तो तुमको क्या करना होगा, यहाँ पर आना होगा। यहाँ पर तुमको सर्च करना होगा रीसेट। रीसेट सर्च करने के बाद तुम्हारे पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएंगे। तुम्हें ध्यान रहे कि तुम्हें इरेज ऑल डाटा नहीं करना है या फैक्ट्री रीसेट नहीं करना है, तुम्हें सिर्फ रीसेट करना है। तो क्या करना है, सेटिंग को रीसेट करना है हमें। तो यहाँ पर मिल जाएगा तुमको रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। सैमसंग का फ़ोन में भी दिया जाता है, रेडमी का फ़ोन में दिया, शायद पता नहीं देता है कि नहीं देता है, पर तुमको वाईफाई नेटवर्क सब सेटिंग रीसेट करने का बोलता है। तो तुमको सेटिंग ही रीसेट करना है, फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। यहाँ देखोगे तो मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक कर देंगे हम। इतना करने के बाद तुमको स्क्रीन पासवर्ड यहाँ पर डाल देना होगा। उसको यहाँ पर रीसेट कर दोगे। जैसे ही तुम रीसेट करोगे तुम्हारा प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। तुम्हारा फ़ोन ऑटोमेटिक रीस्टार्ट होगा, उसके बाद तुम्हारा प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो चलो, यदि तुम्हारा प्रॉब्लम ठीक हो गया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट करो। कमेंट में थैंक्स बोल कर जाओ। ओके, धन्यवाद।